अस्सलामुअलैकुम अहलन व सहलन एवरीवन। जब हम न्यू मोबाइल परचेज़ करते हैं तो अमूमन हमें उसके साथ 1 ईयर वारंटी भी मिलती है, जिसका हमें फ़ायदा ये होता है कि यार अगर हमारा फ़ोन ख़राब भी हो गया तो हमें इसका क्लेम कुछ ना कुछ मिल जाएगा। लेकिन अमूमन हमारे यूज़र्स को ये नॉलेज नहीं है या हमारे कंज्यूमर्स को ये पता नहीं है कि अगर हमारा फ़ोन ख़राब हो गया तो क्या ये क्लेम होगा भी या नहीं होगा। अक्सर जो यूज़र्स हैं वो यही समझते हैं कि यार जो ये वारंटी क्लेम है ये जस्ट हमारी सेटिस्फेक्शन के लिए कि यार हमें चीज़ जो है वो हमारी 1 साल या 6 माह जितनी भी वारंटी है वो कहीं नहीं जाएगी। तो आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा ओप्पो मोबाइल की वारंटी क्लेम के हवाले से। ओप्पो मोबाइल का जो वारंटी क्लेम है वो काफ़ी बेहतर है और उसके जो आउटलेट्स हैं वहाँ पर आप जाकर उसका वारंटी क्लेम कर सकते हैं। अब वारंटी क्लेम करते किस तरह हैं, इस चीज़ को बताने से पहले मैं आपको ये बताऊँगा कि ओप्पो मोबाइल के अंदर आपको नॉर्मली कौन कौन सी वारंटीज़ मिलती हैं। ओप्पो मोबाइल के अंदर अगर आप उसकी जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन गाइड है अगर आप ये रीड करें, अमूमन ये आपके बॉक्स के अंदर होती है और इसी के अंदर आपका जो वारंटी क्लेम है वो लिखा हुआ होता है। तो इसके अंदर आपकी वारंटीज़ जो हैं वो 3 तरह की कवर होती हैं ओप्पो मोबाइल की। एक वारंटी जो आपकी होगी सबसे पहली वो होगी आपके मोबाइल की 1 ईयर की। अब उसके अंदर क्या क्या वारंटीज़ हैं आप उसके लिए ये बुक रीड कर सकते हैं। अगर आपका जेन्युइन प्रॉब्लम आया है, फॉर एग्जांपल आपका फ़ोन किसी भी तरीके से ख़राब हो गया है लेकिन नेचुरल वे से, तो आप वो क्लेम कर सकते हैं। उसके बाद सेकंड जो इसके अंदर वारंटी क्लेम है वो है आपकी एसेसरीज़ का। अब अगर आप ओप्पो का बॉक्स चेक करेंगे तो उसके अंदर आपको चार्जर, हैंड्स फ्री और एक केबल मिलेगी। ये एसेसरीज़ के अंदर काउंट होती हैं। इसकी आपको 6 मंथ की वारंटी जो है ओप्पो की तरफ से मिलेगी। अगर आपके इनमें से कोई भी चीज़ चार्जर, केबल या हैंड्स फ्री किसी भी तरीके से ख़राब हो जाती है, जो कि नॉर्मल तरीका होता है, यानी कि खुद ब खुद अगर वो चीज़ ख़राब होती है तो आपको इसकी भी 6 मंथ की वारंटी है और आपको इसकी रिप्लेसमेंट में न्यू चीज़ मिलेगी। इसके साथ साथ अगर आप ओप्पो का मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर अगर कोई सॉफ्टवेयर का बग आ जाता है, लाइक अगर आपका फ़ोन हैंग होना शुरू हो जाता है या फ़ोन आपका स्लो हो जाता है या अगर आप पैटर्न लगा के भूल जाते हैं, तो आप क्या करेंगे, आप इसका सॉफ्टवेयर क्लेम करेंगे। सॉफ्टवेयर क्लेम की जो वारंटी है वो लाइफ टाइम है, कभी भी आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये थी 3 वारंटीज़ जो मैंने आपको बता दी कि ओप्पो मोबाइल अगर आप यूज़ कर रहे हैं उसकी आपको वारंटीज़ क्लेम में मिलेंगी। अब ओप्पो वारंटी क्लेम करने का तरीका क्या है, अगर आपके पास ये जो बुक है मैंने आपको पहले भी दिखाई, यहाँ पे आपका डाटा फिल होता है। अगर आपके पास ये बुक है तो आपने ये इनके आउटलेट पे लेके जानी है। अगर आप किसी ऐसी सिटी में अगर इनका वहाँ पे सर्विस सेंटर नहीं है, अगर तो आपकी सिटी में ओप्पो का सर्विस सेंटर मौजूद है तो वहाँ पे आप डायरेक्ट चले जाएँ ये वारंटी कार्ड इसका साथ लेके, तो आपको इनमें से जो मैंने 3 क्लेम बताए हैं वो आप जाके बताएँ तो आपका क्लेम हो जाएगा। तो इसकी जो वारंटी है एसेसरीज़ की वो 6 मंथ की है और जो मोबाइल की है वो 1 ईयर की है। अगर आप किसी ऐसे सिटी में जहाँ पे वो कस्टमर केयर सेंटर नहीं है तो आप क्या करेंगे, किसी भी आउटलेट पे जाएंगे ओप्पो की, तो वहाँ जाकर वो आपसे आपकी डिवाइस रिसीव कर लेंगे और आपको एक स्लिप दे देंगे जो आप अपने पास संभाल के रखेंगे। अगर वो स्लिप आपसे गुम हो गई तो आपको मुश्किलात हो सकती हैं अपना मोबाइल वापस लेने में। तो वहाँ पे आप जाएंगे, आपको कोई भी चार्जेस नहीं लेंगे शिपमेंट के। वहाँ से जहाँ से आपसे रिसीव करेंगे ये खुद ब खुद आपका डिलीवर करेंगे कस्टमर केयर सेंटर में और वहाँ से जब ठीक हो जाएगा तो वापस आ जाएगा। इसके जो डेज़ हैं ऑलमोस्ट 1 वीक के अंदर आपका क्लेम होकर आ जाता है, लेकिन सम टाइम ये वेरी भी कर जाता है। वारंटी के बारे से आपने टर्म्स एंड कंडीशन देखनी हो डिटेल में तो आप ये बुक रीड कर सकते हैं अगर आप ओप्पो का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं। इसके साथ साथ आपको मार्केट जो लोकल है ना वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने देखा है कि यार यूज़र्स को पता नहीं था कि यार इसकी सॉफ्टवेयर की वारंटी है तो मार्केट चले जाते हैं, वहाँ पे अनरजिस्टर्ड सॉफ्टवेयर उनको करके देते हैं जो कि इतना जो है वो लॉन्ग टर्म नहीं चलता। इसी तरह मैंने देखा है कि लोग पैनल चेंज करवा रहे होते हैं, ग्लास चेंज करवा रहे होते हैं और वो भी जो है वो आपको B क्लास या C क्लास मिलता है। कंपनी से चेंज करवाने का एटलीस्ट ये फ़ायदा होता है कि आपको जो जेन्युइन प्रोडक्ट है और जो वहाँ के इंजीनियर्स हैं वो उसको ठीक करके देते हैं। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो इस हवाले से तो आप ज़रूर नीचे बताइएगा और इस वीडियो को जितने भी आपके ओप्पो यूज़र्स हैं उनके दरमियान ज़रूर शेयर करें, क्योंकि जो ओप्पो के यूज़र्स हैं ना, बेशक वो पुराने हैं या न्यू हैं, उनको चाहिए कि वो कंपनी से फ़ायदा उठाएं। क्योंकि एज ए कंज्यूमर हमें पता होना चाहिए कि यार हमारे जो राइट्स हैं वो क्या हैं। हम फ़ोन के लिए जो पे करते हैं ना, वारंटी फ़ोन के लिए स्पेशली, वो ज़्यादा इसीलिए पे करते हैं कि हमें उसकी जो वारंटी है इनकेस अगर वो कोई बग आता है या कोई ख़राबी होती है तो हमें उसका बेनिफिट मिले और हम उससे जो है अपने पैसे हैं वो भी सेव कर सकें और अपनी डिवाइस जो है वो लोकल जो हमारे रिपेयरिंग वाले होते हैं उनसे हम बचा सकें जो कि ठीक नहीं करते काम, वो हमें हमारा लॉस ज़्यादा कर देते हैं। सो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी फीडबैक हो, नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को शेयर करें अपने सब के साथ ताकि जो इन्फॉर्मेशन है ये सब तक फैल सके। टिल नेक्स्ट वीडियो, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। जस्ट फॉर क्लैरिटी, ये जो वीडियो थी ये स्पॉन्सर नहीं थी, ये जस्ट मैंने इसलिए शेयर किया है कि ताकि आप अपने जो वारंटी के राइट्स हैं ओप्पो प्रोडक्ट्स के वो अवेल कर सकें, क्योंकि ये अगर अच्छी फैसिलिटी अवेलेबल है तो हमें अचीव करनी चाहिए।